घास फूस और फूलों और ऊंचे ऊंचे पेड़ों के लिए, पक्षियों और तितलियों और मधुमक्खियों के लिए, हमारे पिताजी और माताजी के लिए, हमारी बहनों और भाइयों के लिए, हे ईश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं। घर और उसमें सभी के प्रेम के लिए, भोजन जो हम खाते हैं, कपड़े जो हम पहनते हैं के लिए, पढ़ने की पुस्तकों और गाने वाले गीतों के लिए, हे ईश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं। हिंदी भावार्थ प्रार्थना करते हुए बच्चे ईश्वर से कहते हैं, हे ईश्वर, हम आपको हरी हरी मुलायम घास जिस पर हम खेलते हैं, सुंदर सुंदर फूल जिन्हें देखकर बहुत अच्छा लगता है, ऊंचे ऊंचे पेड़ पौधों जिनके फलों का स्वाद हम लेते हैं, सुंदर पक्षियों जिनके उड़ने पर बहुत अच्छा लगता है, रंग बिरंगी तितलियां जो मन को मोहित कर लेती है, मीठा शहद देने वाली मधुमक्खियां, हमारे पिताजी जो हमारी हर इच्छा की पूर्ति करते हैं, हमारी माताजी जो हमें बेहद प्रेम करती है, हमारी बहनें और हमारे भाइयों जिनके साथ घर में हम सदैव प्रसन्न रहते हैं। इन सब को आपने हमें प्रदान करने किया है, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वह घर जिसमें पूरा परिवार प्रेम के साथ रहता है, स्वादिष्ट भोजन जो हम प्रतिदिन ग्रहण करते हैं, तरह तरह के कपड़े जो हम पहनते हैं, मजेदार पुस्तकें जिन्हें हम पढ़ते हैं, आनंदित करने वाले गीत जिन्हें हम गुनगुनाते हैं, हमारे संगी साथी जिनके साथ हम खुशी खुशी खेलते हैं, और वह हर चीज है जिसका हम जीवन में उपयोग करते हैं। हे ईश्वर, आपने हमें इन सब चीजों को प्रदान किया है, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।